यदि प्रेगनेंसी में खांसी, सर्दी, जुकाम होता है तो बहुत सारी महिलाएं कहती है कि अरे हो गया है अपने आप ठीक हो जाएगा, लेकिन इसको हल्के में नहीं लेना है। यदि प्रेगनेंसी में आप हैं, सर्दी, जुकाम, खांसी हो गया है तो हल्के में नहीं लीजिए। इसको समय रहते इलाज कर सकते हैं। अगर आप नहीं करेंगे तो क्या होगा वो भी जरा सुन लीजिए। आपको प्रेगनेंसी में अगर सर्दी, खांसी, जुकाम लंबे समय तक रह गया तो इससे बच्चों का नुकसान पहुंचेगा। जब आप खांसते हैं ना, कस के खांसीएगा तो कहाँ जोर पड़ता है, पेटवा पर, तो इससे बच्चा जो है नुकसान होने का खतरा रहता है। सोचिए आपका एक छोटा-सा भूल कितना बड़ा तबाही ला सकता है। दूसरा है कि ज़्यादा देर खांसी रहेगा, ज़्यादा दिनों तक रहेगा, बुखार रहेगा, तो इससे क्या होगा, आपको खाने का मन नहीं करेगा। तो आप भी नहीं खाइएगा तो बचवा को कहाँ से मिलेगा पोषण? तो इसीलिए आपको कहते हैं कि समय रहते सर्दी, खांसी, जुकाम हो तो उसको सही कर लेना है। ये भले ही देखने में फुंसी लगती है, लेकिन नहीं इलाज कराइएगा तो बाद में फोड़ा हो जाएगा।